फाइनली हम लोग होटल में पहुंच चुके हैं। काफ़ी लंबा आ चुके हैं, काफ़ी ज़्यादा। अराउंड 5 PM को हम लोगों ने अपना लंच कंप्लीट किया। फाइनली हम लोग गैंगटॉक पहुंच चुके हैं। बहुत स्ट्रगल के बाद, क्योंकि रास्ते में बहुत जैम था, बहुत टाइम लग गया। अभी टैक्सी में बैठे हैं, हमारे होटल में जा रहे हैं। होटल में पहुंच चुके हैं। तो ये है हमारा एक रूम, और ये सेकेंड रूम है। ये थोड़ा बड़ा बेडरूम है। यहाँ पे दो बेड दिया गया है, तो यहाँ पर 3 लोग तो सो जाएंगे आराम से, वहाँ पर 2 लोग। और बाकी ये रूम दिखा देता हूँ। ऐसा रूम है, सर्विस वगैरह है अच्छा। और बाकी बाथरूम का देख लेते हैं। वाह, नाइस बाथरूम। और मेरा हालत ऐसा है अभी पूरा घूम के आने के बाद। हाँ, इस रूम का भी बाथरूम एक बार चेक कर लेता हूँ। इस रूम का भी बाथरूम अच्छा है, यहाँ पर टीवी दिया गया है और बाथरूम भी सही है। तो अच्छा रूम है यहाँ पर। बाकी सब यहाँ से व्यू कैसा है? व्यू जो है ये दिख रहा है, अच्छा दिख रहा है। अरे यार, अच्छा व्यू है, सही व्यू लग रहा है यहाँ से। चलो जो भी है, मिल तो रहा है कुछ। ये दोनों अभी डिस्कस कर रहा है कि बाथरूम से काम चल जाएगा कि नहीं। गीजर है एंड मोस्ट इंपोर्टेंट थिंग या जेट स्प्रे। और पानी का यूजेस थोड़ा अभी कम करना पड़ेगा, क्योंकि एक्चुअली यहाँ पर पानी का थोड़ा दिक्कत आ रहा है। तो एक्चुअली जो लैंडस्लाइड हुआ है उससे पाइप जो है, जो पानी का पाइप है वो फट चुका है। तो इसलिए 8 या 9 बजे को ही पानी आता है, तो उसी वक्त हम लोग नहा पाएंगे। अभी बोला कि सिर्फ मुंह हाथ धो लो और लाइक हम लोग लंच करने जाएंगे। अभी बहुत देर हो चुका है और बहुत भूख लगा है। सो हम लोग लंच करने जा रहे हैं। सो अराउंड 5 PM को हम लोगों ने अपना लंच कंप्लीट किया। और लंच में बहुत लाइट खाना था, ऐसे दाल चावल वगैरह ही था। तो लंच कंप्लीट करने के बाद शायद आधा घंटा का ऐसे रेस्ट लिया था। फिर ऐसे MG मार्केट में घूम फिर के अराउंड 9 PM को होटल पे वापस आ गए। फिर वापस आके डिनर कंप्लीट कर लिए। डिनर कंप्लीट करके जल्दी जल्दी सो गए, क्योंकि अगले दिन हमें जाना था ईस्ट सिक्किम के लिए।
पास आ चुके हैं। काफ़ी ज़्यादा ठंड है। हम लोग तो 14,000 फीट पे है अभी। हाँ, ब्रीदिंग प्रॉब्लम थोड़ा तो आ रहा है। बहुत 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 ठंडा हवा बह रहा है यहाँ पर। बर्फ दिख रहा था एक जगह कहाँ था वो। अभी जो नहीं, वो बर्फ है क्या? हाँ, उधर उधर थोड़ा बर्फ दिख रहा है दूर में। और ये नाथुला पास है यहाँ पर ऊपर। काफी काफी ठंडा है। अरे यार, ऐसे मुंह फट रहा है लग रहा है ऐसे। हम लोग नाथुला पास देख के आए। थोड़ा ऑक्सीजन का कमी था, इसलिए पूरा बात नहीं कर पाए। और बाकी तो वहाँ पर कैमरा अभी अलाउ नहीं है, सो इसलिए उतना बात भी नहीं कर पाया और दिखा भी नहीं पाया। तो अभी हम लोग नीचे जा रहे हैं। हमारा गाड़ी जो है वो नीचे खड़ा है। बोला कि हमें यहाँ पर उतारा था, बट हमें नीचे जाना होगा और वॉशरूम भी है, वहाँ पर जाके टॉयलेट वगैरह जो भी करना है वो सब करके फिर हम निकलेंगे। तो यहाँ पर हम लोग आए थे कितने बजे? 11, साढ़े 11 को आए थे। अभी 1:23 बजाए कि 1:30 बज गए। तो अभी निकलना है। बहुत टाइम, 2 घंटा लगा दिया यहाँ पर ही। तो और भी चीज़ें देखना है। फ्रेश होके आए, टॉयलेट था उधर जाके फ्रेश होके आए। अभी नाथुला के बाद हम लोग जाएंगे बाबा मंदिर। और ये है हमारा गाड़ी, जो इस गाड़ी में हम लोग ट्रेवल कर रहे थे, महिंद्रा का बुलेरो है। तो इसके बाद बाबा मंदिर जाना है, तो वहाँ भी टाइम लगेगा शायद। भैया, बाबा मंदिर जाने में कितना टाइम लगेगा यहाँ से? 8 किलोमीटर, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। 15-20 मिनट का। कितना किलोमीटर है? 8 किलोमीटर। ओके, सो 8 किलोमीटर है यहाँ से बाबा मंदिर। अगर जाम नहीं लगेगा तो 15-20 मिनट लग जाएगा। सही है, कभी सही है, हम निकल जाएंगे। अभी 2-3 लोग रह गए, सुबह और वो शिला, तन्मय सब रह गए। तो बाकी हम लोग आ गए। तो अभी चलते हैं फिर। हम लोग आ चुके हैं बाबा मंदिर। ओह शिट मैन, जूता पूरा भीग गया। आजा, ये शिला मिल गया। सो फाइनली